तो आज हम सीखने वाले हैं फिशिंग पोल ट्रैप। जैसे कि फिशरमैन फिश पकड़ने के लिए चारा डालता है, वैसे ही हम उसका राजा पकड़ने के लिए हमारा घोड़ा डालने वाले हैं और कर देंगे उसका चेकमेट। तो जुड़े ही रहे हमारे के गेमिंग चैनल के इस वीडियो में। प्लीज़ दोस्तों लेकिन सब्सक्राइब कर दो, और आप जो कमेंट करोगे वो मैं पहले पढ़ता हूँ, और आपको 2 दिनों के अंदर अंदर वो वीडियो नहीं मिला तो अनसब्सक्राइब कर देना। तो आइए, उसके लिए आपको ब्लैक शेड लगेगी और अपोनेंट को वाइट। तो अपोनेंट सिंपली ये चलता है, हम ये चलेंगे, तो वो सिंपली इससे ये करता है, हम उसे प्रोटेक्ट करेंगे और वो सिंपली ये चलेगा। तो हम चलने वाले हैं ये वाला। तो सिंपली 1 मिनट, वो सिंपली हाथ कर लेगा, हम चलेंगे यहाँ पर। वो सिंपली हमारे घोड़े को भगाने की कोशिश करेगा, लेकिन हम हमारे घोड़े को नहीं भगाएंगे और उसको इनविटेशन देंगे कि मारो हमारे घोड़े को, तो वो ज़रूर कैप्चर करेगा। और हम उसके फोन को कैप्चर करते हुए अटैक कर रहे हैं उसके घोड़े पर, तो उसका घोड़ा ज़रूर पीछे भागेगा क्योंकि इसका ऑप्शन ही नहीं है। तो वो गया पीछे, और इसी मूव के साथ हम यहाँ चलेंगे। और ये देखिए हमारे कितने फ़ायदे हो चुके हैं। अब वो क्या चलेगा, वो कुछ नहीं चल सकता। अगर उसे बचना है तो वो राजा को खोलने के लिए कुछ ये ट्रिक चल ले, नहीं तो फिर ये ट्रिक चल ले, कुछ भी चलने दो, ये चलने दो। और हम अगले मूव में ही यहाँ चलेंगे, और इसी के साथ उसका अगले मूव में चेकमेट होगा। वो कुछ भी करे कुछ ना करे, चेकमेट तो होना ही है। तो सामने वाला ही कहेगा क्या यार, मैं अभी जल्दी से हार गया। तो यही थी आज की हमारी फिशिंग पोल ट्रैप। कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों।